इस्लाम में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने को क्यों कहा गया है? साइंटिस्ट ने जब छींक पर रिसर्च की तो हैरत अंगेज नताइज सामने आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक छींकने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए और सुनने वाले को यरहमकल्लाह। छींक एक मामूली चीज नहीं बल्कि अल्लाह की एक बड़ी नामत है। जब हम छींकते हैं तो हमारा दिल एक सेकंड के लिए रुक जाता है और फिर दोबारा धड़कने लगता है। यही वजह है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह कहकर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। मेडिकल साइंस भी मानती है कि छींकना हमारे लिए कितना फायदेमंद है। एक छींक में लगभग 1 लाख कीटाणु बाहर निकल जाते हैं। इसके अलावा छींक हमारे फेफड़ों को साफ करती है और फंसी हुई गंदगी या अलर्जी पैदा करने वाले जर्रात को बाहर निकालती है।